हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे मसालेदार किचन में। तो आज हम बिना गुड़ और बिना चीनी के लड्डू बनाने जा रहे हैं, जो खाने में बहुत ही हेल्दी और टेस्टी हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। आइए फिर हेल्दी और टेस्टी लड्डू बनाना शुरू करते हैं सर्दी वाले। इसके लिए हमने ये 1 पाव छुहारा ले लिया था। इसको हमने रात भर पानी में भिगो दिया। अभी हम इसको ऐसे बीज निकाल लेंगे। अगर सूखे का बीज निकालेंगे तो ज़्यादा देर लगती है। ऐसे भिगो के इसको ऐसे ऐसे करके तुरंत इसका बीज निकल आता है। हमने 1 पाव छुहारा लिया था तो उसका आधा पाव ये किशमिश है। इसको भी हमने भिगो दिया था रात भर पानी में। हमने छुहारे का बीज निकाल के इस तरह का ऐसा छोटा छोटा काट लिया है। अब इसको हम बगल में रख देंगे। हमने एक कढ़ाई ले ली है और इसमें हम 1 चम्मच घी डालेंगे। ये हमने काजू ले लिए हैं और ये बादाम है और ये अखरोट है। ये घी गरम हो गया है। अब इसी में हम सबको डाल के भून लेंगे। ज़्यादा नहीं भूनेंगे, बिल्कुल लाल नहीं करेंगे। हल्का सा हो जाए ब्राउन, तब इनको निकाल लेंगे। ये भुन गया है बढ़िया सा। अब इसको हम अलग निकाल लेंगे। इस तरह का भुनना है, ज़्यादा नहीं भुनना है। अब इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसे एक मिक्सी के जार में डाल के और दरदरा पीसेंगे। महीन नहीं पीसना है। ये हमने पीस लिया है इसे इस तरह का, ऐसे दरदरा पीसना है। छुहारा इसी में डाल के पीस लेंगे। मेरे छुहारे ज़्यादा हैं तो एक बार में छुहारा और किशमिश नहीं आएगा, इसलिए अलग अलग पीसेंगे। अगर कम है तो आप दोनों एक में ही मिक्स करके पीस लीजिए। पानी नहीं डालना है क्योंकि ये भीगे हुए हैं। हमने ये छुहारा और किशमिश का ये देखिए पेस्ट बना लिया इस तरह का, महीन पीस के दोनों को। हमने ये वही कढ़ाई ले ली है जिसमें हमने ड्राई फ्रूट भुने थे और उसी में 1 चम्मच घी डालेंगे। घी गरम होने देंगे। ये घी गरम हो गया है। इसी में हम छुहारा और किशमिश का ये जो पेस्ट बनाया है हमने, इसको डाल देंगे। और इसको अच्छे से भूनेंगे जब तक ये बढ़िया सूख ना जाए। इसको जितना अच्छा भूनेंगे लड्डू उतने अच्छे बनेंगे और ज़्यादा दिन तक चलेंगे। इसको मीडियम आंच पे धीरे धीरे से बढ़िया सा भून लेना है। ये अब सूख गया है, बढ़िया सा भून भी गया है। इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट का मिक्सचर बना के रखा था इसको डाल के इसमें मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से मिला लें और अभी 2 मिनट तक इसको ऐसे ही मीडियम आंच पे मिलाते रहें।
ताकि अच्छे से मिल जाए। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। ठंडा हो गया है मिश्रण। अब हम इसके लड्डू बनाते हैं। एक काजू इस पे लगाएंगे, ये देखने में बढ़िया लगेंगे। ये छोटा छोटा हमने काजू, बादाम और पिस्ता काट लिया था, उसी में ये लड्डू ऐसे कोट करेंगे। ये देखिए बढ़िया से लड्डू बन के तैयार हो गया है। इस तरह से सारे लड्डू बना लेंगे। टेस्टी लड्डू बन के तैयार हो गए हैं। आप इन्हें बच्चों को खिलाइए, ये ठंडी में बहुत अच्छे रहते हैं खाने में।